नमस्ते गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स मो नीलाचल परिडा ओडिशा पॉलिटिफाइम चैनल आउट अध्याय को आपको स्वागत। आज वीडियो टी स्पेशल रही शीत दिने होता सब फार्मर गोटे कमन प्रॉब्लम आज आम कथा कमन प्रॉब्लम कह गले शीत दिने प्राय फार्म रे डेली बार्ड किसी ना कि हैंडिकेप्ट बाहरती ए हैंडिकेप्ट बाहर पछर कारण कौन ये कौन बिजनेस रे प्रभाव पके आर सॉल्यूशन कौन ए तीन जा टॉपिक को लेकर आम आज कवर करवा। बर्तमान चलते आम ए कथा चिक पीरियड होता हैंडिकेप्ट हैंडिकेप्ट कथा जब कह प्रतिदिन आज टाइम रे 2 ରୁ 3टा लेखाए ताठू अधिक हैंडिकेप्ट प्रति फार्म रे आसती। एमती नुहे ब्रोडिंग समय ब्रोडिंग पर भी छुआ मानकर हैंडिकेप्ट हवाटा जारी रही है। या द्वारा देखिए धीरे धीरे हैंडिकेप्ट बार्ड मानकर संख्या बहुत मात्रा बढ़ी जाए। बर्तमान आम जाना चेष्टा करें हैंडिकेप्ट हवा पछर कारण कौन। ए हैंडिकेप्ट हवा पछरे बेसिकली मुख्य कारण हूँ कैल्शियम कमी। एबे कैल्शियम कमी को आम दुईटा जिनस बुझा। प्रथम जिनस है कंपनी जो आमको फीड दौची से कैल्शियम मात्रा बहुत मात्रा कम यूज यूज करने पछरे रीजन कौन जेहेतु कि शीत दिने बार्डर मूवमेंट बहुत कम रहे एक्टिविटी बहुत कम रहे कैल्शियम कौटना कौटे से डाइजेस्ट कर पारंतिनी तापे बोली कंपनी फीड रे जति मात्रा कैल्शियम दबा कथा तार मात्रा शीत दिनिया फीड रे किछि मात्रा कम कर दिए। एंड द्वितीय फैक्टर रहा आम जो एक्सटर्नाल कैल्शियम दौले शीत दिन आम कैल्शियम यूज करूना। शीत दिने कैल्शियम यूज न करिया पछर कारण कौन आम जो कैल्शियम दौरान केवल 8 ରୁ 9% बार्ड बॉडी रे से कैल्शियम काम लगे बाकी सब कैल्शियम को बार्ड को पुणी ड्रेन आउट कर बॉडी रू फ्लश आउट करने को पड़े। जेहेतु शीत दिने बार्ड बहुत कम मात्रा पानी पीती या द्वारा कौन होती से कैल्शियम देहरु न बाहरिक कोना कोटे किडनी देह जमा हो जाए। या द्वारा किडनी खराब होवार चांसेस बहुत मात्रा थाए। आ किडनी खराब जनित डिजीज को आम जेहेतु कि इनिशियली फेज रे जानी पारुना आ मोर्टालिटी अधिक होबार संभावना था बोली प्राय समस्ते रेकमेंड करती आम शीत दिने कैल्शियम यूज करवा नहीं। किंतु कैल्शियम डेफिसिट जो ए सब प्रॉब्लम होची एटा भी ता सहित गोटे ट्रू फैक्ट। एबे देखिए जो कैल्शियम जनित डेफिसिट रो जो सब बार्ड हैंडिकेप्ट बाहर सी आम बिजनेस रे कौन कौन प्रभाव पके। प्रथम जिनस हैंडिकेप्ट मान संख्या बढ़ी जाए एफसीआर कोड ना कोड बढ़ी जाए मोर्टालिटी रेशियो भी बढ़े से हिसाब से रिजल्ट हवा बा फ्लॉग रे कमिशन आसवाटा बहुत मात्रा कमी जाए कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन कोड ना कोड हाई हो जाए। एबे चलंतु आर सॉल्यूशन ऊपर कथा बा। सॉल्यूशन जदी कहजिवो कैल्शियम बदल आम कौन एमती यूज करि परिया जोथरे हैंडिकेप्ट मानकर मात्रा किछि मात्रा कमी परिबो। कैल्शियम जगह आपण चाहिले विटामिन ई विथ सेलुलियम कौन भी कंपनी रो प्रोडक्ट यूज करि परिबे। आमे कैल्शियम बदल रे चाहिले विटामिन ई विथ सेलुलियम थिबा कौन भी प्रोडक्ट को यूज करि परिबा। चलंतु एबे देखिए विटामिन ई और सेलुलियम को यूज आमे को टाइप रो करबा। इनिशियली फेज रे ब्रोडिंग समय रे आपण माने जो मल्टीविटामिन दउचंदी किछि लोक प्रथम दिन आ 7th डे वैक्सीन डे को छाडले 6 दिन कंटिन्यू दियंती किछि लोक 3 ରୁ 4 दिन कंटिन्यू करंती। जो माने 3 ରୁ 4 दिन कंटिन्यू करंती से माने प्रथम सप्ताह रे आउ 2 दिन दे परिबे प्लस द्वितीय सप्ताह रे आउ 2 ରୁ 3 दिन दे परिबे 4 ରୁ 5 दिन जाके आमे विटामिन ई प्लस सेलुलियम को यूज करि परिबा। जो माने पूरा सप्ताह रे 6 दिन कि 6 दिन मल्टीविटामिन चलांती से माने सेकंड सप्ताह रे 3 ରୁ 4 दिन जाके विटामिन ई विथ सेलुलियम को यूज करि परिबे। ये जदि आमे इनिशियली फेज रा ट्रीटमेंट कर दोचंदी आमर एत मात्रा बार्ड हैंडिकेप्ट बाहर बहुत बड़ लॉस आम बंची जाई परिबा। वर्तमान आम कथा ले चिक्स मानक हैंडिकेप्टर मात्रा केमती सॉल्व करिवो किंतु याकू छाड़िले भी 20 ରୁ 22 दिन पर बहुत गुड़े कुकुड़ा हैंडिकेप्ट बाहरती गोड़ फारिकी चलती तार सॉल्यूशन विषय आम कथा नेक्स्ट वीडियो रे यार पार्ट 2 रे। वीडियो को लास्ट जाके देखि चैनल को एत सुंदर भल पाइबा समस्त को विशेष धन्यवाद।